नमस्कार पेरेंट्स। आइए आज हम जानते हैं क्यों कुछ बच्चे अपने दांतों को चबाते हैं, कट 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 ऐसे करके सोते हैं। जो बच्चे ज्यादा परेशान हैं वो तो ऐसा दिन में भी करते हैं। जब कोई अभिभावक, जब कोई पेरेंट मेरे पास ये कंप्लेन लेके आता है, मैं सबसे पहले ये देखता हूं कहीं बच्चा मुंह से सांस तो नहीं लेता है। आजकल प्रदूषण इतना है, बच्चों की इम्यूनिटी लेवल डाउन है। जिस तरह का खाना अपन बच्चों को खिलाते हैं उससे बहुत सारे बच्चे एलर्जिक हो जाते हैं। बार बार सर्दी जुकाम लगने की वजह से नाक से सांस लेने का तो आदत ही खत्म हो जाता है और वो आसान तरीके पे आ जाते हैं, जो कि मुंह खोल के बैठना, सोना। अगर बच्चा मुंह खोल के सोता है तो बॉडी में सही मात्रा में ऑक्सीजन नहीं बन पाता, क्योंकि भगवान ने नाक सांस लेने के लिए बनाया है। नाक से गई हुई सांस अगर बॉडी में नहीं जाएगी तो ये पूरे बॉडी को अफेक्ट करती है। ऐसा पाया गया है रिसर्च में कि ऐसे बच्चों में सोते वक्त बॉडी में SpO2 ऑक्सीजन सेचुरेशन की मात्रा भी कम पाई जाती है। तो ऐसे खूब सारी चीजें हैं जो कि बॉडी में स्ट्रेस डेवलप करती है, और यही स्ट्रेस को बॉडी को निकालने का तरीका एक हो सकता है दांतों को कटकटाना। कई बच्चे तो अपने हाथ पांव भी हिलाने लगते हैं ऐसे इस स्ट्रेस के कारण। सो अगर आपको लगता है आपका बच्चा रात को दांत कटकटा रहा है, आप एक बच्चों के दांतों के विशेषज्ञ को तुरंत दिखाइए। वो उसके जबड़े की ग्रोथ, उसका फेस, दांतों को देख के और कंफर्म बता सकता है कि बच्चा मुंह से सांस लेता है या नहीं लेता है। और अगर पाया जाता है कि लेता है, आपको उन एक्सरसाइजेस पे काम करना चाहिए। आपको इसी चैनल पे बहुत सारी एक्सरसाइजेस मिल जाएंगी जो कि बच्चे को आप साथ बैठ के करेंगे तो नाक से सांस लेने की हैबिट बनती है। इस काम में बच्चों का डेंटिस्ट, ENT डॉक्टर या फिर बच्चों के सांस लेने के विशेषज्ञ डॉक्टर, जिसको पल्मोनोलॉजिस्ट बोलते हैं, उनकी राय आपको लेनी चाहिए। बच्चों को एलर्जिक चीजों से दूर रखना चाहिए। दांत जब कटकटाने के बाकी कारणों में अगर रिसर्च देखी जाए तो बॉडी में कैल्शियम का लेवल, मैग्नीशियम का लेवल, पेट में कीड़े होना, ये भी पाया गया है। पर अगर बच्चा आपका मुंह से सांस लेता है, अगर आपको पाया जाए कि उसके होंठ खुले रहते हैं जब वो टीवी देख रहा है या सो रहा है, तो आपको, मुझे लगता है, पहले उसकी नाक से सांस लेने की आदत पे काम करना चाहिए और बच्चे की इम्यूनिटी लेवल इंप्रूव करना चाहिए। अगर यही दांत कटकटाने की आदत लंबे समय तक रही, यही बच्चा जब बड़ा होगा, अडल्ट बनेगा, तो बहुत सारी परेशानियों से ग्रस्त हो सकता है। बहुत कॉमन कंप्लेन है हमारे पास, जब बड़े पेशेंट्स आते हैं वो बोलते हैं कान के पास जो जॉइंट है, जिसको हम TMJ, टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट बोलते हैं, उसमें कंटिन्यूस दर्द रहता है। वो दर्द फिर आधे फेस, पूरे फेस पे फैलता है और काफी परेशानियों से ग्रस्त रहते हैं। तो बेटर यही है कि इस परेशानी को अपन हल्के में ना लें और तुरंत प्रभाव से एक बच्चों के डेंटिस्ट से मिलकर इस पे काम किया जाए। इसमें बच्चों के डेंटिस्ट का रोल कम, पेरेंट, अभिभावक का रोल ज्यादा रहता है। आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी बच्चे के साथ एक्सरसाइज करने में, बच्चों के खान पान की हैबिट को चेंज करने में। मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो देख के आपको मदद मिली हो। धन्यवाद।